ਇਹ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਸਰਹੱਦ ਨਾਲ ਲੱਗਦਾ ਇੱਕ ਇਲਾਕਾ ਗੁਮਟਾਲੀ ਜਿੱਥੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਨਸ਼ੇ ਦੇ ਸੌਦਾਗਰਾਂ ਦਾ ਗੁੰਡਾ ਰਾਜ ਹੈ ਨਸ਼ੇ ਦੇ ਵਪਾਰੀ ਜਾਂ ਤਾਂ ਆਪ ਰਾਜਨੀਤੀ ਵਿੱਚ ਹਨ ਜਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਰਾਜਨੀਤੀ ਦੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਛਤਰ ਛਾਇਆ ਹੈ ऐसे करके ही लोग इस इलाके विच बड़ी शान नाल विचरदे हन प्रधान जी बैठो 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 की नाम है तेरा जी बिट्टू बराड़ बराड़ साहब शायद तुम नवे हो इस करके थानू पता नहीं कि साडे इस कारोबार दे विच जबान चलती है जबान अब ही खाते नहीं चलते पर नहीं सोचा सिंह जी मैनू मेरी रकम की रसीद चाहिए है शीशे जाके घर चंगी तरह देख ली सुच्चा सिंह दे दस्तखत पूरे ऐन चंगी तरह तेनू दिस जाणगे ले जा इहनू साला सुच्चा सिंह दे दस्तखत मांगदा है ओ छड्डो सुच्चा सिंह जी इह तां साला नवा बंदा है तुसी क्यों आपदा मूड खराब करदे हो हां जी भलवान जी फिर कदों होई मीटिंग जीजा जी नाल अजय मैं ते काका जी कल इकट्ठे सीगे थोनू तां पता ही है सरदार साहब साडी इत्थों मारी एक सिटी लंडन अमरीका तक सुनाई दिंदी है हाँ भाई हाँ की बाहर दा बंदा अब मैं देखता ओ जाओ देखो कोई बाहर दा बंदा बड़िया फिरदा फैक्ट्री च मैं भी देखा सर जी आओ जाओ बच के जाओ ਕਮਾਲ ਦੀ ਸ਼ਾਇਰ ਸਾਇਲੈਂਸਰ ਵੀ ਪਿਸਤੌਲ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਬੰਦੇ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਨੂੰ ਵੀ ਖਾਮੋਸ਼ ਕਰ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂ ਐਮਐਲਏ ਸਾਹਿਬ ਵਾਹ ਡੋਗਰਾ ਸਾਹਿਬ ਵਾਹ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਬਹੁਤ ਖੂਬ ਮੈਂ ਅੱਜ ਤਾਂ ਤੂੰ ਕਮਾਲ ਹੀ ਕਰ ਤੇਰੇ ਸਥਿਆਰ ਨੇ ਅੱਜ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਉਮਰ ਹੀ ਵਧਾ ਦਿੱਤੀ ਹਾਂ ਉਹ ਮਹਾਰਾਜ ਆਹ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਫਰਜ਼ ਹੈ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਭਾਈਵਾਲ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਜਾਗਦੇ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਜਾਓ ਜਾ ਕੇ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਸੌਂ ਜਾਓ ਠੀਕ ਹੈ ਇੱਥੇ ਹਨੇਰੇ ਦਾ ਰਾਜ ਹੈ ਜ਼ੁਲਮ ਦੀ ਹਕੂਮਤ ਹੈ ਸੱਚ ਦੇ ਚਿਰਾਗਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਕੋੜ ਦੇ ਕਰਿੰਦੇ ਅਕਸਰ ਇੰਝ ਹੀ ਬੁਝਾ ਦਿਆ ਕਰਦੇ ਨੇ ਪਰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਦ ਜ਼ੁਲਮ ਦੀ ਅੱਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਧਰਤੀ ਵੀ ਆਪਣਾ ਪਾਸਾ ਪੜਦੀ ਹੈ फिर इस जुल्म के खात्मे लिए कोई ना कोई योद्धा इस धरती से जन्म लेता है चुप हां जी महाराज बज गए डॉक्टर को बताया नहीं पैसे लेके पै काहू को देत ने ਨੈ ਪੈ ਮਾਨਤ ਆਨ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਡਰਾਓ
ते ना किसे तो डरो। ओ कौन आ तू? ओए अकल दे आन्या, तैनू इना भी नहीं पता 12 बजे ता सिंगा दा टाइम हुंदा होए। मार इतिहास ते नजर, जब तेरे वर्गे जालम मुगल लोकां दियां तियां पैणा चक के लै जांदे ਤਾਂ ਸਿੰਘ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਲਈ ਰਾਤ ਦੇ ਠੀਕ 12 ਵਜੇ ਹਮਲਾ ਕਰਦੇ। ਇੱਥੇ ਹੀ ਖੜ ਜਾ, ਗੋਲੀ ਮਾਰੂ ਪੜਪੜੀ ਚ। गलती है, माफ कर रहा, अगली बार गोली मत्थे च मारू, समझिया? सिंगा, हो गया मोर्चा फतेह? जी बाबा जी, बच्ची सही सलामत अपने घर पहुंच गई है। चलो, वाहगुरु का लख लख शुक्र है। रणजोत पुत्र, समा आ गया, गुमटाली जान की तैयारी कर लो। जो हुक्म बाबा जी, मैं कल ही निकलदा। वाहगुरु सदा तेरे अंग संग है। साहब, सरपंच जी कहिंदे ने कि मेरा घर शामलाट विच आ ते उह ढाउण नूं फिरन डिया ने। मेरे को सारियां रजिस्ट्रियां भी हैगियां वा, मैं उहनां नूं विखाईआं वी आ, पर फेर नहीं मन रहा। ठीक है, चलो बैठो तुसीं। धन्नवाद जी। चल मुंशन रिपोर्ट लिखा। ठीक है जी। अगला कौन? सत श्री अकाल जनाब। जनाब, बोर्ड सिंह नाम जी मेरा। बड़ा पेपर क्या छड़दे सारे। की प्रॉब्लम है तेरी? है जी। ओ, समस्या की है तेरी? ਕੀ ਦੱਸਾਂ ਜਨਾਬ, ਬਹੁਤ ਔਖਾ ਜੀ ਮੈਂ। ਜਨਾਬ ਸਮਝ ਲਓ, ਕੁੱਤਾ ਫਸਿਆ ਮੇਰਾ। ਕਿੱਥੇ ਕੁੱਤਾ ਫਸਾ ਲਿਆ ਤੈਂ? ਉਹ ਕੁੱਤਾ ਨਹੀਂ ਜਨਾਬ,
ਅਸੀਂ ਘਰੇ ਕੁੱਤਾ ਰੱਖਿਆ ਜੀ। ਬੰਦਾ ਕੁੱਤਾ ਰੱਖਦਾ ਦੇਖੋ ਵੀ ਘਰ ਦੀ ਰੱਖ ਹੀ ਲਈ, ਕੋਈ ਚੋਰ ਡਾਕੂ ਨਾ ਆਵੜੇ। ਨਾ ਹੋਰ ਗਾਹਾਂ ਕੁੱਤਾ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਕਰਨ ਨੂੰ ਰੱਖੀਦਾ, ਘਮਲਾ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਉਹ ਹੋਇਆ ਕੀ ਦੱਸ? ਉਹ ਜਨਾਬ ਸਾਡੇ ਘਰੇ ਚੋਰ ਆਵੜੇ ਜੀ, ਕੁੱਤੇ ਨੇ ਬਹੁਤ ਕੁੱਤਪਣਾ ਕੀਤਾ ਜਨਾਬ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਹੱਟੀ ਪਾਤੀ, ਸਾਰਾ ਕਤੀੜ ਭੁੱਖਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਰਲ ਗਿਆ ਜੀ। ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਹੱਸਦੇ ਜਨਾਬ, ਉਹ ਸਾਡਾ ਸਾਰਾ ਸਮਾਨ ਚੱਕ ਕੇ ਲੈ ਗਏ ਜੀ ਚੋਰ। ਉਹ ਰਿਪੋਰਟ ਲਿਖਾਤੀ? ਮਹਾਰਾਜ ਚੋਰਾਂ ਖਿਲਾਫ ਤਾਂ ਲਿਖਾਤੀ, ਮਸਲਾ ਇਹ ਥੋੜੀ ਆ। ਹੋਰ ਕੀ ਹੈ? ਉਹ ਮਸਲਾ ਤਾਂ ਕੁੱਤੇ ਦਾ ਜਨਾਬ, ਜਿਹੜਾ ਚੋਰਾਂ ਨਾਲ ਰਲ ਗਿਆ ਉਹਦਾ ਕੀ ਕਰੀਏ ਦੱਸੋ ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ। ਉਹ ਸਾਲੇ ਨਲਾਇਕ ਕਤੀੜ ਦੇ, ਗੋਲੀ ਮਾਰੋ, ਸਿਆਪਾ ਖਤਮ। ਆ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਦੀ, ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਜਾਵਾ ਹੀ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਤੀ ਜਨਾਬ। ਮੈਂ ਵੀ ਇਹੀ ਸੋਚਦਾ ਸੀ ਸਾਲੇ ਕਤੀੜ ਤੇ ਗੋਲੀ ਮਾਰ ਦੇ। ਚੱਲ ਅਗਲਾ ਕੌਣ? ਉਹ ਤੂੰ ਕੀ ਕਰਦਾ ਖੜਾ? ਚੱਲ ਜੀ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਪਤਾ ਬੁਲਾ ਕੇ ਜਾਊ ਜਨਾਬ ਨੂੰ। ਠੀਕ ਹੈ। ਵੈਸੇ ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦੇ ਕੇਸ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਤਾਂ ਤੂੰ ਵੀ ਕੁੱਤੇ ਵਾਲੇ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਕੌਣ? ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਕੌਣ ਹੈ ਤੂੰ? ਤੇਰੀ ਮੌਤ। ਕਸਬਾ ਗੁਮਟਾਲੀ ਦੇ ਪੰਚਾਇਤ ਭਵਨ ਵਿੱਚ DSP ਦੀਪਕ ਡੋਗਰਾ ਦਾ ਦਿਨ ਦਿਹਾੜੇ ਕਤਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਦੀਪਕ ਡੋਗਰਾ ਦਾ ਕਤਲ ਉਸ ਸਮੇਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਜਦੋਂ ਪੰਚਾਇਤ ਭਵਨ ਵਿੱਚੋਂ ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਸ਼ਿਕਾਇਤਾਂ ਦੀ ਸੁਣਵਾਈ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਪੁਲਿਸ ਕਾਤਲ ਦੀ ਭਾਲ ਵਿੱਚ ਅੱਡੀ ਚੋਟੀ ਦਾ ਜ਼ੋਰ ਲਗਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਪਰ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਉਸ ਨੂੰ ਕਾਤਲ ਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਸੁਰਾਗ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ। DSP ਦੀਪਕ ਡੋਗਰਾ ਦਾ ਕਾਤਿਲ ਆਖਿਰ ਕੌਣ ਹੈ ਅਤੇ ਉਸਨੇ ਇਹ ਕਤਲ ਕਿਉਂ ਕੀਤਾ? ਫਿਲਹਾਲ ਇਹਨਾਂ ਸਵਾਲਾਂ ਦਾ ਜਵਾਬ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। Some Indian beauties, man. Oh, you dirty mind. Oh, Paji, ye bandar kitthon phar ke landi hai? Teri panu sole. Hey, shut up. Just enjoy the weather. Yaro, dekh,
सरदार जी आई है। हैं? कितने ने सरदार जी? वो तेरे सामने तो खड़े हैंगे सोचे सरदार जी। सासरीकाल जी। सरदार जी ऐसे होंदे हैगी। तू सामान भर, मैनु पार बना पाएगी। चलती बन चलती। तू ही तो जाननी है। बहुत ना बोलिया कर। My house, ancestral house. Yeah, the architecture reminds me of Taj, eh? That's right. My great grandpa actually built it, you see. Yeah. This way, come. No one from the family lives in this house anymore. Oh, really? Yeah, just those two servants. Those two crazy people, eh? Yeah. Oh, Pyaro. Oh, Gora, kithe aa? ट्रैक्टर ले गया ना कदू करना सी उन्हें चाबी किने दित्ती उन्हें ओ तो सरदार जी बाड़ा ही कब्बा अपने आप लेके चला गया हद है तेरे वाली तुसी रुको सरदार जी मैं हुणे चाह बनानी आ हेलो किथे कमाल दा बंदा यार व्हाट हैपेंड डूड हु इज शी Nothing, yaar. Nothing, nothing. Come, aja. Let me show you something about nothing. Aja. Okay, are you ready? Yeah. Chal dikha fir. Acha. लवली तेरे पसंद दी नौ डूड आर यू सीरियस यू वोंट अंडरस्टैंड टॉम दिस इज लव एट फर्स्ट साइट लव आर यू मैड ऑर समथिंग टॉम आई एम वेरी हैप्पी आज मैं बहुत खुश हूं मेरे ओ शिट यार इतने मच्छर इतने ज्यादा यार बुरा लग रहा है तू यार तेन मच्छरों की पई है तू आज बहुत बड़ा काम किया बिग थिंग इट्स नथिंग ब्रो इट्स नथिंग नो यार जस्ट गिव मी अ हग जप्पी पा आई लव यू लव यू ब्रदर लव यू माय बेस्ट बडी नथिंग चल रौनी चली उन्हें नहीं आना यार थोड़ा जा होर सवर कर ला यार मेरी फीलिंग है कि ना कि आँदी होनी है वो जरूर नाले उन्हें कला मैं ही थोड़ी उड़ीकदा होर इतने है कौन यार पूरी कायनात थोड़ी वेट कर रही है मेरे वीर ए रुक ए हवा ए पंछी
सारे ओदी ता वेट कर रहे ने ज्यादा पोएट्री नहीं करन लगे तू सालिया इश्क च बंदा पोएट हो ही जांदा है टॉम यू वोंट अंडरस्टैंड देख ले किते होर ना कुछ करा के दे आ गई आ गई आ गई चल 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 ओ यस मार ब्रेक या बी सेफ थैंक गॉड बाबा जी दा लख लख शुक्र है तुसी मेरे पे आज तक मेरी जान ही निकल जानी सी मैं मिल गई ओए तू है कौन कौन है तू जो इस तरह गाल कर रहे हैं मैं रोनी रोनी ब्राड यूके तो तुसी समझ लो पंजाब च सिर्फ तुहाडे लिए आया आई मीन वी आर मेड फॉर ईच अदर बस बस ज्यादा अंग्रेजी मारन दी लोड नहीं है वी तोरे फिरदे तेरे वर्गे गेड़ी मार हुन तू आ गया ओ भी स्पेशल इंग्लैंड तो शक्ल देखिए अपनी जोकर लगता है जोकर मैडम एक मिनट तुसी मेरी गल सुनो तुसी मेनू अपना एड्रेस दियो मैं ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਆ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਡੈਡ ਨਾਲ ਓਹੋ ਅੱਛਾ ਜੀ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਡੈਡ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰੇਂਗਾ ਇੰਨੀ ਹਿੰਮਤ ਹੈ ਤੇਰੇ ਵਿੱਚ ਆਫ ਕੋਰਸ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਮਾਕੇ ਤਾਂ ਦੇਖੋ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਮੇਰੇ ਡੈਡ ਕੌਣ ਨੇ ਆਈ ਰੀਅਲੀ ਡੋਨਟ ਨੋ ਮੇਰੇ ਡੈਡ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਥਾਣੇਦਾਰ ਨੇ ਥਾਣੇਦਾਰ ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਲੱਤਾਂ ਤੋੜ ਦੇਣਗੇ ਤੇਰੀਆਂ ਪਰ ਹਟ ਵੱਡਾ ਆਸ਼ਿਕ ਕਿਹਨਾਂ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਇਹਨੇ ਆਪਣੇ ਡੈਡ ਦਾ ਥਾਣੇਦਾਰ ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਬਾਪਾ ਯਾਰ ਵਾਰੀ ਮੇਰੀ ਹੈ ਓ ਯਾਰ ਕੱਲੀ ਰਾਣੀ ਦਾ ਰਹਿ ਗਈ ਪੁੱਤ ਪਾਲਣ ਦੇ ਲੋ ਤੁਸੀਂ ਪਾਓ ਰਾਣੀ ਮੈਂ ਚੱਲਿਆ ਤੇ ਆ ਮੇਰਾ ਪੂਰਾ ਸਮਰਥਨ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਨੂੰ ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਸਮਰਥਨ ਦੇ ਲਾ ਇਹਨੂੰ ਤਾਂ ਮੈਂ ਹਰਾ ਕੇ ਛੱਡੂ ਐਦਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਬਾਪਾ ਜਦ ਤੱਕ ਮੈਂ ਨਾ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦੀ ਓਏ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਹਾਰਦੀ ਓ ਵੇਖ ਲੈ ਹਰਾਤੇ ਤੈਨੂੰ ਓ ਚੱਕ ਲਈ ਤੇਰੀਆਂ ਗੀਟੇ ਤੇਰੇ ਪਿਓ ਨੇ ਤੂੰ ਤੁਰਦਾ ਬਣ ਪਾਪਾ ਚੀਟੇ ਓ ਨਹੀਂ ਪੁੱਤਰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਆਪਣੀਆਂ ਗਿਣ ਰਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਨਾ ਹਟਦੇ ਨਹੀਂ ਚੀਟਿੰਗ ਕਰਨ ਤੋਂ ਦੇਖ ਪੁੱਤਰ ਤੂੰ ਗੱਲ ਤੇ ਨਾ ਮੇਰੇ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਦੀ ਇਨਸਲਟ ਨਾ ਕਰਿਆ ਸਾਰੇ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਇੱਕੋ ਜਿਹੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਤੂੰ ਖੋਤੇ ਘੋੜੇ ਕੇ ਖੁਰਲੀ ਤੇ ਬੰਨ ਦਿੰਦੀ ਇਹ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਜਾ ਦੇਖ ਬਾਹਰ ਕੌਣ ਹੈ ਪ੍ਰੋਮਿਸ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀਆਂ ਗੀਟੀਆਂ ਨਹੀਂ ਛੇੜੋਗੇ ਓ ਨਹੀਂ ਛੇੜਦਾ ਰਾਣੀ ਝਾਂਸੀ ਜਾ ਦੇਖ ਪੁੱਤਰ ਜਾ ਦੇਖ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ दीदी ए मुंडा कौन है चल चल मैं दसदी हां ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਅੰਕਲ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਹਾਂਜੀ ਦੱਸੋ ਅੰਕਲ ਮੈਂ ਰੋਨੀ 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 ਬਰਾੜ ਅੰਕਲ ਯੂਕੇ ਤੋਂ ਰੋਨੀ ਬਰਾੜ ਯੂਕੇ ਤੋਂ ਓ ਮਾਈ ਗੋਡ ਇਹਦੇ ਤਾਂ ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਚਿੱਤਰ ਪੈਣੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਇਹ ਸਭ ਵੇਖਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਗੋਗੀ ਗੋਗੀ ਜ਼ਰਾ ਵੇਖ ਉਧਰ ਬਾਬਾ ਉਸ ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ ਮਾਰਤਾ ਨਹੀਂ ਰੇ ਵਾਹ ਪੁੱਤਰਾ ਵਾਹ ਨਹੀਂ ਦੀਦੀ ਬੜੇ ਪਾਪਾ ਤਾਂ ਉਸਨੂੰ ਹੱਕ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਹੱਕ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਹੁਣੇ ਉਸਦਾ ਗਲਾ ਘੁੱਟਦੇ ਹੋਣੇ ਆ ਦੇਖ ਹਾਂਜੀ ਅੰਕਲ ਨਹੀਂ ਦੀਦੀ ਬੜੇ ਪਾਪਾ ਨੇ ਤਾਂ ਉਸਨੂੰ ਕੁਰਸੀ ਤੇ ਬਿਠਾ ਲਿਆ ਉਹ ਤਾਂ ਹੱਸ-ਹੱਸ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਹੱਸ-ਹੱਸ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਇਹ ਪਾਪਾ ਨੂੰ ਕੀ ਹੋਇਆ ਉਹ ਪੁੱਤਰਾ ਆਪਣੇ ਯਾਰ ਸੁਰਜਣ ਸਿੰਘ ਤੇ ਭਰਜਾਈ ਦੀ ਬੇਵਕਤ ਮੌਤ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸੋਚਿਆ ਸੀ ਕਿ ਉਸ ਘਰ ਨਾਲ ਸ਼ਾਇਦ ਮੇਰਾ ਨਾਤਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਲਈ ਮੁੱਕ ਗਿਆ ਪਰ ਨਹੀਂ ਆਈ ਐਮ ਪ੍ਰਾਊਡ ਆਫ ਯੂ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਤੇਰੇ ਤੂੰ ਇਹ ਸਾਬਤ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਮੋਹ ਦੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਖੂਨ ਦੇ ਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਨਾਲੋਂ ਵੀ ਪੱਕੇ ਹੁੰਦੇ ਹੋਰ ਦੱਸ ਅੱਜ ਮੇਰੀ ਯਾਦ ਕਿਵੇਂ ਆ ਗਈ ਬਸ ਅੰਕਲ ਮੋਮ ਡੈਡ ਦੀ ਇੱਛਾ ਸੀ ਕਿ ਵਿਆਹ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਕੁੜੀ ਨਾਲ ਹੀ ਕਰਾਵਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਛਾ ਪੂਰੀ ਕਰ ਲਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਣ ਆ ਗਿਆ ਆਈ ਮੀਨ ਪੰਜਾਬ ਆ ਗਿਆ ਉਹ ਬਈ ਬਲਜੀਤ ਕਰੇ ਕੋਈ ਠੰਡਾ ਠੰਡਾ ਲੈ ਕੇ ਆ ਬਈ ਆ ਠੰਡੇ ਮੁਲਕ ਚੋਂ ਬੜੇ ਨਿੱਘੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਵਾਲੇ ਮਹਿਮਾਨ ਆਏ ਨੇ ਹੋਰ ਬੇਟਾ ਕੀ ਸ਼ਗਲ ਰੱਖਿਆ ਫਿਰ ਮੇਰਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਕਾਰੋਬਾਰ ਆਪਣਾ ਯੂਕੇ ਚ ਅੰਕਲ ਉੱਥੇ ਆਪਣਾ ਨਾ ਲੰਡਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟਾਂ ਨੇ ਗੁੱਡ ਆਈ ਮੀਨ ਚੇਨ ਆਫ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟਸ ਵਾਹ ਵਾਹ ਭਾਈ ਵਾਹ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਆਂਟੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਬੇਟਾ ਲਓ ਬੇਟਾ ਕੌਣ ਹੈ ਮੁੰਡਾ ਇਸ ਦੀ ਤਾਂ ਸੱਚਮੁੱਚ ਸੇਵਾ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ
अच्छा जी आंटी चिंता रहे ओके अंकल जिंदा रहे बंदा ओ ता चले गए भाई वाह सात समंदर पार रहिंदे मेडी संस्कारी सोच भाई बलजीत कौर है बड़ा आज्ञाकारी मुंडा भाई बड़े इंप्रेस होए फिर दे तुसी पापा कौन सी है ओ पुत्रे रोनी मेरे ओ इंग्लैंड वाले यार ठेकेदार सुरजन सिंह दा साहब ज्यादा रोनी हां रोनी भूल गई है छोटे हुंदे इकट्ठे दा खेड़दे रहे हो रोनी ओ जोकर हां वही रोनी ओके रुक जांदा यार दो चार दिन होर अब फंक्शन करना सी वीरे फंक्शन हो तू भाभी ना कर ले साले हां आई विल मिस यू यार टेक केयर डियर टेक केयर हां चंगा मोनू सीधा एयरपोर्ट ले जानू पंगे लेन दी आदत है ध्यान नाल ओके सीधा अंदर लाके सो मच फॉर द लैंड ऑफ कामा सूत्रा ड्यूड लेफ्ट मी विद नथिंग शट अप Get lost now, okay? Okay. भाई तू फिकर क्यों करता है अजे तो ओदा मंगना ही होया अखीर जी दा तेरा ही राजी करना उन्हें बड़ी बकवास ना कर ਐ ਦੱਸ ਉਹ ਹੈ ਕਿੱਥੇ ਭਾਈ ਟੈਣੀ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਬਈ ਮਜੀਠੀਏ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਪਿੰਗ ਕਰਨ ਵੜੀ ਸੀ ਅੱਜ ਕੱਲ ਆਪਣੇ ਵਿਆਹ ਦੀਆਂ ਪੂਰੀਆਂ ਤਿਆਰੀਆਂ ਕਰਦੀ ਫਿਰਦੀ ਆ ਉਹ ਕੋਈ ਨਾ ਅੱਜ ਮੈਂ ਲਾਵਾਂਗਾ ਉਹਦੇ ਸ਼ਗਨਾਂ ਦੀ ਮਹਿੰਦੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਸਹੀ ਅੱਗੇ ਬਣਦਾ ਕੀ ਹੈ ਉਹ ਧੀਰਿਆ ਹਾਂ ਬਾਈ ਤੂੰ ਪੁੱਤ ਜੱਟਾਂ ਦੇ ਵੇਖੀ ਹੈ ਕਿਹੜੀ ਬਾਈ ਨਵੀਂ ਕਿ ਪੁਰਾਣੀ ਉਹ ਨਵੀਂ ਕਿਹੜੀ ਓ ਕੋਕੜਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਜਗੀਰੇ ਜੱਟ ਵਾਲੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਅਸਿਆ ਬਾਈ ਉਹ ਤਾਂ ਭੈਣ ਦੇ ਦੁਗਦੀ 5000 ਦੇਖੀ ਆ ਬਾਈ ਬਸ ਫੇਰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਵੇਂ ਸਦੀਕ ਪੁਜਾਉਂਦਾ ਹੈ ਨਾ ਕੁੜੀ ਨੂੰ ਹਾਂ ਬਾਈ ਅਸੀਂ ਉਹ ਹੀ ਪੁਜਾਣੀ ਹੈ ਬਾਈ ਪਰ ਉਹਦੇ 'ਚ ਤਾਂ ਸਦੀਕ ਕੋਲੇ ਘੋੜਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਓਏ ਸਾਲਿਆ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਵੀ ਤੇ ਹੈ ਘੋੜਾ ਉਹ ਵੀ ਤੇਰੇ ਕਹਿਣ ਵਾਂਗੂ ਸੀ ਲੱਤਾਂ ਵਾਲਾ ਭਾਈ ਜੀ ਉਹ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਓਏ ਗੱਡੀ ਮੋਰੇ ਲਾ ਓਏ ਲਾ ਮੋਰੇ ਹਾਂਜੀ ਇਹ ਕੀ ਬਦਤਮੀਜ਼ੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਛੱਡ ਮੇਰੀ ਕਿਵੇਂ ਛੱਡ ਦਵਾਂ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਤੈਨੂੰ ਜੱਟ ਨੇ ਵਿਆਹ ਕਰਾਉਣਾ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਛੱਡ ਹਰਾਮਜ਼ਾਦਿਆ ਮੈਨੂੰ ਛੱਡ ਦੇ ਸਿੱਧੀ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਨਾ ਮੰਨੀ ਚੱਕ ਕੇ ਲੈ ਜਾਵਾਂ ਤੈਨੂੰ ਛੱਡ ਹਰ ਮੇਰਾ ਹਾਏ ਫੜ ਓਏ ਹੋ ਜਾ ਕਿੱਥੇ ਜਾਂਦੀ ਆ ਉਹ ਫੜ ਇਹਨੂੰ थानेदारा हिम्मत दी ते मैं तेरे दांत देना तू गोगा ताली वाल दे थप्पड़ मारे ओ भी शरिया एदा इनाम ते मैं तन्नू दवांगा ए पिस्टल मेरे हवाले कर ते थाने चल मेरे नाल ना ना थानेदारा ना हाले ते मैं तेनू इनाम दे तेरी हिक ते एक मेडल लाना है आले कबूल कर पापा भाई छोड़ रे भाई भाई पापा चल भाई पापा उन्हें लेके जाना है ना चल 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 मेरे हाथ जोड़ दिया प्लीज
गोली खराब ना हो जाए। टंगा के मार कराऊं। खाली चल जाती है बड़े टाइम चो। जाओ मुड़ियो, तुसी बाहर जाओ। चंगा भाई। चंगा। की हो गया भाई? ऐना चढ़िया है? गलते दस? ना गलते नू मैं दस्सा की हुई है? जिमें तेनू तो पता ही नहीं कि गल की हुई। दिन दहाड़े थानेदार नू गोली मार के मैनू पुछता भाई होया की? बल्ले होए, मेरी सारी उम्र की मेहनत, मेरा सारा राजनीतिक करियर एक मिनट च खुखाते च पाता तू। एमएलए साहब, जे तुसी आप ही अपने भरा नू कातल कहन लग गए तो आ लोगों ने तो कहने है, नाले आही टाइम है राजनीति करन दा। राग बड़हंस महला पहला, घर पंजवा अलाहनिया, एक ओंकार सतगुर प्रसाद, धन सिरंदा सच्चा पातशाहो, जिन जग तंदै लाया मोहलत पुन्नी पाई परी, जानी घत चलाया लिखिया आया, रुन्ने वीर सवाए काया, हंस किया वे छोड़ा, जा दिन पुन्ने मेरी माए, जिहा लिखिया तिहा पाया, जिहा पुरब कमाया, धन सिरंदा सच्चा पातशाहो, जिन जग तंदै लाया साहिब सिमरो मेरे भाई हो, सबना एहो पियाना, इथे धमसा कूड़ा चार देहा, आगे तर पर जाना, आगे तर पर जाना, जियो मेहमाना, काहे गर्व की जय। सत श्री अकाल काका जी, मैं एमएलए सुच्चा सिंह होरां वल्लों आया, उन्हां नूं थोड़े पिता दी मौत ते बहुत वड्डा दुख है। वो कहिंदे सी कि सरकार नूं कह के इस परिवार दी वध तों वध माली मदद। बस बाली बकवास ना कर, मैं चंगी तरह जानदा है तेनू ते तेरे एमएलए नूं, चुप चाप इत्थों दफा हो जा। देखो माता जी, तुसी तां सियाणे हो, जो होना सी सो हो गया, हुण मरगिआं दे नाल तां नहीं मरिया जांदा। समझाओ काका जी नूं, एमएलए साहब तुहाडा भला ही सोचदे आ। ASI ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦੀ ਹੱਤਿਆ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਕੱਲ ਕਰਨੈਲ ਸਿੰਘ ਕਾਲਾ ਨਾਂ ਦੇ ਵਿਅਕਤੀ ਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰ ਲਿਆ। DSP ਦੀਪਕ ਡੋਗਰਾ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਕਾਲੇ ਨੇ ਹੀ ਕੱਲ ਸਰੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ASI ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਗੋਲੀ ਮਾਰੀ ਸੀ। ਸਰ, ਕਿਉਂ ਗੋਲੀ ਮਾਰੀ ਸੀ ਕਾਲੇ ਨੇ ASI ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦੇ? ਸਾਡੀ ਜਾਂਚ ਹਾਲੇ ਜਾਰੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਬਾਰੇ ਜਲਦੀ ਦੱਸਾਂਗੇ। ਸਰ, ਕੁਝ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ MLA ਸੁੱਚਾ ਸਿੰਘ ਦਾ ਭਰਾ ਗਗਨਦੀਪ ਗੋਗਾ ਵੀ ਇਨਵੋਲਵ ਹੈ। ਨੋ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਕੋਈ ਰਿਪੋਰਟ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਵਿਟਨੈਸ ਨੇ ਗੋਗੇ ਦੀ ਉੱਥੇ ਮੌਜੂਦਗੀ ਦੀ ਗਵਾਹੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। That's it. Thank you. Sir, one more question. DSP Deepak Dogra ने घटना वाली जगह तक गगनदीप सिंह उर्फ गोगा तालीवाल दी मौजूदगी तो साफ इनकार कर दिता है अते पुलिस दे अनुसार काले ने अपना जुर्म कबूल कर लिता है। इस केस विच होर भी कई सवाल ने जिन्हां दा जवाब सानू आने वाले समय ते ही मिल सकेगा। हालांकि पुलिस ते दावा कर रही है कि SI बलविंदर सिंह नूं गोली काले ने ही मारी सी, पर कुछ लोगों के मुताबिक SI बलविंदर सिंह नूं गोली MLA सुच्चा सिंह दे भरा गोगा तालीवाल ने मारी सी, पर कोई भी ये गल शरेआम कहन नूं तैयार नहीं है। नाका लाओ थे। यस सर। घटो घट 7 बंदे की ड्यूटी लाओ। जी जनाब। अंकल, की हो रहा है? पापा दा कातिल गोगा है, सारे बाजार ने शरेआम वेखे ते तुसी गिरफ्तार कर रहे हो काले नूं? बेटा तुसी बैठो, आपां आराम नाल गल करदे हां। प्लीज हैव अ सीट। बैठो, चाह पानी दा इंतजाम करो। जी सर। देखो बेटा, तुहानू गलती लगी है, जेड़ा दोषी है ओहीओ गिरफ्तार होया। पूरे बाजार ने इसकी शनाख्त की है, इत्थों तक के साडे मुलाजम सुरजीत सिंह ने भी ऐसे दी शनाख्त की है। अंकल, तुसी की गल कर रहे हो? मेरी अखा सामने उसने पापा ते गोली चलाई है, मैं खुद इस गल दी चश्मदीद गवाह हाँ। तुसी मेरी स्टेटमेंट रिकॉर्ड करो ते गिरफ्तार करो इस हरामजादे गोगे नू। नहीं नहीं नहीं, तुसी अपनी जबान गंदी नहीं करनी। नहीं बेटा, बिल्कुल नहीं। कानून इमोशनल होके कम नहीं करता, कानून सबूतों के आधार से कम करता, और जिस दिन साढ़े हाथ सबूत लग गए
असी दोषियों को छड़ना नहीं। एएसआई बलविंदर सिंह पंजाब पुलिस का बहादुर जवान सी। आई एम प्राउड ऑफ हिम। मैं निजी तौर पर उसे जान का बड़ा अफसोस है, बड़ा दुख है, पर असी बलविंदर सिंह वर्गे शेर की कुरबानी अजाई नहीं जान देवे। बिल्कुल नहीं, असी अपनी कार्रवाई करा। तुसी कर जाओ, मामा कले होंगे, असी अपनी कार्रवाई करा, भरोसा रखो। जाओ कर जाओ, लैके जाओ जी उन्हें। वर्दी ते की लिखा थोड़े? दीपक डोगरा गलत लिखा है, सोल्ड आउट लिखाओ इस जगह ते सोल्ड आउट। जो अपना प्राइस टैग टंगो किन्ने च विकदे हो तुसी? जल्दी पी, विकाऊ माल ना कोई फायदा नहीं गल करन दा। जी थोड़े फादर तो बहादुर सिपाही सी, सानू नाज है उन्हें, तुसी किसी चीज की कोई फिक्र ना कर, मैं थोड़े नाल हां, सरकार थोड़े नाल, ठीक है? सत श्री अकाल। एमएलए साहब सुनने चाह रहे हैं तुहाडा भरा? कोई जाती सवाल नहीं, ये कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस या कोई पब्लिक रैली नहीं है। इस वेले दुख की घड़ी है तो मैं इस परिवार नाल उन्हां दा दुख मनाउण आया। नहीं बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, मैं पहले भी कह चुके हां कोई जाती सवाल नहीं करता। की लैन आया सी इत्थे? बेटा एमएलए साहब 25 लाख का मुआवजा देन आए सी, नाले आते सी तेरे वीर नू तेरे पियो वाली नौकरी देंगे थानेदार वाली। मामा ओ मुआवजा देन ली नहीं, ओ आपा नू खरीदन आया सी। ओ चाहुंदा है कि आपा चुप रहिए। ते चुप तो इलावा आपा होर कर भी की सकदे हैं? आपा इना बंदे ना नहीं लड़ सकदे। वीरे सच्चाई च बहुत ताकत हुंदी है, तू मेरा साथ दे ते लड़ लांगे आपा। हां लड़ लांगे ना, तेरे पियो ने की खट लिया, लड़ गए सारा घर पटता ना। फिर तोड़ा की मतलब है आपा मुलवट लिए पापा दी मौत दा? नहीं मैं मुलवटांगी। होर की कर रहे हो तुसी, लानत है तोड़ी सोच ते। रॉनी और मेरा कोई नहीं, डोंट से दिस, अपन लड़ांगे, लड़ांगे अपन। बलविंदर सिंह दे कतल दे मामले दी जांच हुण आईपीएस अधिकारी विक्रम चौहान करनगे। माणयोग अदालत ने यह फैसला एएसआई बलविंदर सिंह दी बेटी नवदीप कौर वल्लों पाई पटिशन दी सुनवाई करदिआं लिया है। नवदीप कौर ने यह इल्जाम लगाया सी कि उसके पिता दा कतल एमएलए सुच्चा सिंह दे भरा गोगा तालीवाल ने कीता है अते उसने इस मामले दी उच्च पदरी जांच लई अपील कीती सी। अच्छा तो मैडम उस घटना के बारे में जरा तफसील से बताएं। उस दिन मैं शॉपिंग करन बाजार च गई सी ते उथे गोगा तालीवाल अपने बंदिया नाल आ गया ते उसने शरेआम मेरे नाल छेड़खानी करनी शुरू कर दित्ती। ताड़ियां दुकानां सामने सब कुछ वापरिया, तुसीं इह ते देखिया होणा गोली किहने चलाई है? ओ जनाब मैं ते ओहले दुकान ते ही नहीं सी, मैं ते बच्चां नूं लै के हस्पताल गया सी दवाई लैण, मैं कुछ नहीं वेख्या। कुछ तां वेख्या होणा। ओ जनाब मैं कुछ नहीं वेख्या जे। हां मैं देख्या जी,
सुच्चा सिंह दे मुंडे गोगे ने आप गोली मारी है थानेदार दे। बापू चुप कर, आप दी लत्तां दा कवर चा सानू क्यों मरवाना, आपां कुछ नहीं वेख्या जनाब। अच्छा तो ये बताओ कि पुलिस के सामने तुमने ये क्यों बोला कि एएसआई बलविंदर सिंह का कत्ल तुमने किया है? मैं तो कहनी हूँ गोली बजे सुच्चा सिंह दे, जिन्हें चार छिलड़ा दा लालच दे के मेरा पुत फसाता ते मुड़ के सार नहीं लई। अच्छा तो ये करनैल सिंह उर्फ काला आपके यहाँ पे क्या काम करता था? की? आ कौन है? असी नहीं किसे काले वाले नु जान दे। इंटरेस्टिंग, वेरी इंटरेस्टिंग। तो गगनदीप आप बताइए कि 15 मार्च को आप कहाँ थे? जी मैं, तुसी मेरी गल तो सुनो। आप नहीं। तो गगनदीप 15 मार्च को आप कहाँ थे? जी मैं दिल्ली से गा। तो दिल्ली तुम कैसे गए? मेरा मतलब ट्रेन से, प्लेन से या फिर कार? चौहान जी, मेरा मतलब अगर तुम ट्रेन या प्लेन से गए होगे तो जरूर तुमने टिकट लिया होगा, और अगर अपनी कार से गए होगे तो टोल टैक्स पे तुम्हारी गाड़ी का नंबर तो होगा ही। अच्छा जी, तुसी देखिया सारा कुछ? हाँ जी, मैं इन्ना अखां दे नाल वेख्या जे गोगे ने गोली मारी जे थानेदार साहब नू। गगनदीप उर्फ गोगा तालीवाल, पिस्टल कौन सा है तुम्हारे पास? हाँ जी। मेरा मतलब कौन से हथियार का लाइसेंस है तुम्हारे पास? लाइसेंस तो एक है जी, आरती बोर्ड का। जिसके साथ एएसआई बलविंदर सिंह की हत्या हुई थी? मैं कुछ समझा नहीं। खैर छोड़िए, वो सब इन्फॉर्मेशन तो है हमारे पास। सत श्री अकाल जीजा जी। ओ जी मैं आ विक्रम चौहान दे ऑफिस बैठा सी, ओ साडी तो कोई ये गल ही नहीं सुन रहे जी। लो एक मिनट, तुसी ओ गल करो इन्हां नाल। जी आ लो, लो जी गल करो। कौन है? मेरे जीजा जी। खान जीजा जी, डेप्यूटी सीएम। जहीं सर, आई विल डू माई बेस्ट सर। जी सर। तुम क्या सोचते हो ये तुम्हारे भाई को बचा लेगा? तुम्हारे भाई को तो प्राइम मिनिस्टर भी नहीं बचा सकता। ओए गल सोने मिस्टर धक्क मकोड़ा, अपनी हद से रह के गल कर, बहुता जेम्स बॉन्ड बनने की कोशिश ना कर, वरना तेरे वर्ग नहीं तो क्या कर लोगे तुम? साला तुम विक्रम चौहान को धमकी दे रहे हो? ना गोगे ये देखी मुंह लगना है। Get out from my office! चल चल, कोई गल नहीं, देखांगे। और हाँ सुच्चा सिंह, तुम्हारा भाई तो गया, कहीं ये ना हो कि ड्रग के धंधे में तुम्हें भी जेल की हवा खानी पड़े। सुबह इस फाइल की कॉपी कोर्ट में सबमिट कराना। राइट सर। देखता हूँ इन भाइयों की हिंकड़ी कैसे निकलती है। समोसा लो ना यार। नो सर थैंक्स। अरे लो यार। राइट सर। हरियाणा कैडर दे सीनियर आईपीएस अधिकारी श्री विक्रम चौहान की कल राती एक सड़क हादसे विच मौत हो गई है। विक्रम चौहान एएसआई बलविंदर सिंह दे कतल दे केस की जांच कर रहे सन। यह हादसा उस समय वापरिया जदों दफ्तर तो गेस्ट हाउस वाल इकल्ले ही अपनी गड्डी विच जा रहे सन। विक्रम चौहान अजकल हाई कोर्ट दे हुक्म मुताबिक एएसआई बलविंदर सिंह सिद्धू दे कतल केस की जांच कर रहे सन। कुछ लोग इस सड़क हादसे नु शक दी नजर नाल वेख रहे हन। यह हादसा महज एक एक्सीडेंट है या कतल, इसको लेके लोगों में तरह तरह दी अफवाह हैं।
क्योंकि अज ही विक्रम चौहान अपनी जांच की रिपोर्ट अदालत विच पेश करने वाले सन। हाँ जी ऐ संभाल लो जी, शायद तुहाडे किसी काम आ जाए। तुसी कौन? पाची सत श्री अकाल। दिप्पी। हाँ जी। आ देख जरा, विक्रम चौहान दे कठे किते सबूतां दी फाइल है। साफ साफ लिखिया गोगा ही तेरे पापा दा असली कातल है। अच्छा, मैनू लगता आपां नूं केस मीडिया च लैके जाना चाहिदा। सवेर तक वेट नहीं कर सकते। आई थिंक वी शुड लीव इमीडिएटली। तू रुक, मैं चाबी लैके आना। हेलो। हाँ जी सुनियो। मैं क्या की हाल है तुहाडा? मैं बोलदा गोगा। तेरी हिम्मत किद्दां हुई मैनूं फोन करन दी? ओ हाय किन्ना मिठा बोलदी है। सौ रब दी तेनूं दिलों प्यार करदा है मैं। जमा इत्थों, मैनूं कोई फर्क नहीं पैंदा। बेशक तू वो पड़ोए इंग्लैंडियन नाल मंगना कर लिया, पर वेख हनीमून ते ना तू मेरे नाल ही जाएंगी। अपनी बकवास बंद कर कुत्तिया। विक्रम चौहान वालों इकट्ठे किए गए सारे सबूत इस वेले मेरे कोल ने। जे कल सवेर तक मैं तेरा जलूस ना कर दिता तो मैं भी थानेदार बलविंदर सिंह दी धी नहीं। कौन है? कौन है? कौन? गोगा। तेनू की लोड़ सी यार दसन की? बड़े खतरनाक बंदे ने, छेती निकल। किधर शहर चले सी, जरूरी काम है। चल उतर थले। एडा कड़ा जरूरी काम पै गया शहर च, वो भी अद्धी रात नूं। पंचायत भवन विच हत्या की घटना तो बाद पूरे इलाके विच दहशत का माहौल है। पुलिस दोषी की पाल विच इलाके का चप्पा चप्पा छान रही है। हालांकि हुण तक पुलिस नूं इस मामले विच कोई कामयाबी नहीं मिली है। पूरे
ਉਸ ਨੂੰ ਅੱਗ ਲਾਈ ਫਿਰਦੇ ਐਵੇਂ ਅਗਲਾ ਚਿੱਟੇ ਦਿਨ ਡਿਪਟੀ ਨੂੰ ਭੜਕਾ ਕੇ ਆ ਗਿਆ ਕੇ ਵੇਖੋ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਪਤੰਦਰ ਨੇ ਠੰਡੇ ਮਤੇ ਨਾਲ ਕਹਾਣੀ ਸੁਣਾ ਕੇ ਫੇਰ ਮਾਰੀ ਗੋਲੀ ਹਾਂ ਮਾਮਾ ਕੋਈ ਤਖੜਾ ਹੀ ਸੀਗੀ ਮੀ ਹੋ ਇਹ ਗੱਲ ਤਾਂ ਭਾਊ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ ਆ ਵੀ ਜਗਰਾ ਦੱਸ ਕੀ ਕਹਿੰਦੀ ਤੇਰੀ ਕਵਤਾ ਇਹ ਬੰਦਾ ਫੜਿਆ ਜਾਊ ਕਿ ਨਹੀਂ ਉਹ ਲੈ ਸੁਣ ਹੁਣ ਫਿਰ ਲੱਭਦੀ ਫਿਰਦੀ ਆ ਪੁਲਸੇ ਨੂੰ ਹੁਣ ਗੱਡੀਆਂ ਦੇ ਲਾ ਕੇ ਹੂਟਰ ਓਏ ਉਹ ਨਹੀਂ ਫੜਿਆ ਜਾਣਾ ਉਹ ਜੋਧਾ ਸ਼ਾਰਪ ਸ਼ੂਟਰ ਸਹੀ ਗੱਲ ਆ ਬਈ ਉਹ ਜਨਾਬ ਆ ਗਏ ਸਰ ਸਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਜਾਂਚ ਜਾਰੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਹੀ ਪੁਖਤਾ ਸਬੂਤ ਸਾਡੇ ਹੱਥ ਲੱਗੇ ਨੇ ਜਲਦ ਹੀ ਦੋਸ਼ੀ ਦੀ ਪਛਾਣ ਕਰ ਲਾਂਗੇ ਜਨਾਬ ਜੀ ਜਨਾਬ ਸਰ ਕਿੱਦਾਂ ਹੋ ਖਾਨ ਗੁੱਡ ਸਰ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਖਾਨ ਤੁਹਾਡਾ ਪਰ ਪਬਲਿਕ ਪਲੇਸਿਸ 'ਤੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖੋ ਮੈਂ ਆਲਰੇਡੀ ਰੇਲਵੇ ਸਟੇਸ਼ਨ ਅਤੇ ਬੱਸ ਸਟੈਂਡ 'ਤੇ ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਸਿਵਲ 'ਚ ਤੈਨਾਤ ਕਰ ਚੁੱਕਿਆ ਜਨਾਬ ਗੁੱਡ ਜੋਬ ਖਾਨ ਵੈਲ ਡਨ ਡੀ ਐਸ ਪੀ ਡੋਗਰਾ ਨੂੰ ਗੋਲੀ ਮਾਰਨ ਵਾਲੇ ਹਥਿਆਰੇ ਦਾ ਅਜੇ ਤੱਕ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਸੁਰਾਗ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਮੌਜੂਦ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਇਹ ਹਥਿਆਰਾ ਇੱਕ ਬਜ਼ੁਰਗ ਦੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਪੰਚਾਇਤ ਭਵਨ ਵਿੱਚ ਦਾਖਲ ਹੋਇਆ ਸੀ ਅਤੇ ਇਸ ਨੇ ਡੀ ਐਸ ਪੀ ਡੋਗਰਾ ਨਾਲ ਇੱਕ ਲੰਮੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਡੀ ਐਸ ਪੀ ਨੂੰ ਗੋਲੀ ਮਾਰ ਦਿੱਤੀ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਸਾਰੇ ਇਲਾਕੇ ਵਿੱਚ ਚੌਕਸੀ ਕਿਵੇਂ ਆ ਗੋਗਿਆ ਕੌਣ ਬੋਲਦਾ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਦਾ ਖਾਸ ਬੰਦਾ ਮਾਰਿਆ ਗਿਆ ਕਿਤੇ ਤੈਨੂੰ ਵੀ ਡਰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕੌਣ ਹੈ ਓਏ ਤੂੰ ਕਿਹੜੇ ਖਾਸ ਬੰਦੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਆਹੀ ਜਿਹਦੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਚੱਲੀ ਜਾਂਦੀਆਂ ਉਹ ਤੇਰੀ ਮੈਂ ਭੈਣ ਨੂੰ ਸਾਲਿਆ ਹੈ ਕੌਣ ਤੂੰ ਓਏ ਨਾਂ ਤੇ ਦੱਸ ਆਪਣਾ ਤੂੰ ਜਾਣਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿੱਥੇ ਪੰਗਾ ਲੈ ਰਿਹਾ ਤੂੰ ਸਮਝਾਈ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਣਦਾ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਤੇ ਤੇਰੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ਅਗਲਾ ਨੰਬਰ ਵੀ ਤੇਰੇ ਭਰਾ ਸੁੱਚਾ ਸਿੰਘ ਦਾ ਹੀ ਆ ਉਹ ਜੇ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਦੀ ਹਵਾ ਵੱਲ ਵੀ ਵੇਖਿਆ ਨਾ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਅੱਛਾ ਇਹ ਗੱਲ ਹੈ ਤਾਂ ਅਗਲਾ ਨੰਬਰ ਤੇਰਾ ਲਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਪੁੱਤ ਮਰਨਾ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੋਵਾਂ ਨਹੀਂ ਆ ਉਹ ਪੁੱਤਣੀ ਤੇ ਹੈਲੋ ਹੈਲੋ ਹੁਣ ਉਹਨੇ ਡੋਗਰੇ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਹੈ ਔਰ ਡੋਗਰੇ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨੇ ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦੇ ਕਤਲ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਸੀ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਇਹ ਕੋਈ ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦਾ ਕਰੀਬੀ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਹੈ ਸਰ ਡੀ ਐਸ ਪੀ ਦੀਪਕ ਡੋਗਰਾ ਦੇ ਕਤਲ ਦੀ ਵਾਰਦਾਤ ਸਮੇਂ ਮੌਜੂਦ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਮਾਹਿਰਾਂ ਨੇ ਗੋਲੀ ਚਲਾਉਣ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਇਹ ਸਕੈਚ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਖਾਨ ਪਰ ਰਿਪੋਰਟਸ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਇਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਗੋਲੀ ਚਲਾਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਏ ਐਸ ਆਈ ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦੇ ਵੀ ਕਤਲ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਸੀ ਸਰ ਇਹ ਦੋਵੇਂ ਕੇਸ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਨੇ ਏ ਐਸ ਆਈ ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦੇ ਕਤਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਸਦੀ ਬੇਟੀ ਨਵਦੀਪ ਅਤੇ ਉਸਦਾ ਐਨ ਆਰ ਆਈ ਮੰਗੇਤਰ ਰੋਨੀ ਬਰਾੜ ਅਚਾਨਕ ਗਾਇਬ ਹੋ ਗਏ ਇਹ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਸਵੀਰ ਸਰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਸੀ ਏ ਐਸ ਆਈ ਨੂੰ ਗੋਲੀ ਐਮ ਐਲ ਏ ਸੁੱਚਾ ਸਿੰਘ ਦੇ ਭਰਾ ਗੋਗੇ ਨੇ ਮਾਰੀ ਸੀ ਜਦਕਿ ਸਜ਼ਾ ਉਸਦੇ ਡਰਾਈਵਰ ਕਾਲੇ ਨੂੰ ਮਿਲੀ ਸੀ ਐਨ ਆਰ ਆਈ ਰੋਨੀ ਬਰਾੜ ਤੇ ਗੋਲੀ ਚਲਾਉਣ ਵਾਲੇ ਦੀ ਸ਼ਕਲ ਆਪਸ ਚ ਕਾਫੀ ਮੇਲ ਖਾ ਰਹੀ ਵੈਲਡਨ ਖਾਨ ਜੇ ਬੰਦਾ ਸੱਚਮੁੱਚ ਰੋਨੀ ਬਰਾੜ ਹੈ ਤੇ ਇਹਦਾ ਅਗਲਾ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਕੌਣ ਹੋ ਸਕਦਾ ਐਮ ਐਲ ਏ ਸੁੱਚਾ ਸਿੰਘ ਜਾਂ ਉਹਦਾ ਭਰਾ ਗੋਗਾ ਵਿਚਾਰ ਕਰਨ ਲਈ ਇੱਥੇ ਆਇਆ ਇੰਨੀ ਦੂਰੋਂ ਮੇਰੀ ਤਾਂ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਡਿਊਟੀ ਇਹੀ ਲਾਈ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਆ ਕੇ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾਂ ਮੈਂ ਆਪ ਵੀ ਕਿਸਾਨ ਹਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਤਕਲੀਫ ਨੂੰ ਸਮਝਦਾ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਮਝਦਾ ਇਹ ਝੂਠੇ ਦਲਾਰੇ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨੂੰ ਦੇਣਾ ਐਮ ਐਲ ਏ ਸਾਹਿਬ ਜਾਂ ਤਾਂ ਸਾਡੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਮੰਨੋ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਫਿਰ ਇੱਥੋਂ ਭੱਜੋ
ਬਈ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣਨ ਵਾਸਤੇ ਵਿਚਾਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਆਇਆ। ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਐਮਐਲਏ ਸੁੱਚਾ ਸਿੰਘ ਮੁਰਦਾਬਾਦ ਮੁਰਦਾਬਾਦ ਮੁਰਦਾਬਾਦ। ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਤਾਂ ਦਿਓ। ਕੀ ਮੌਕਾ ਦੇਈਏ, ਕਿੰਨੇ ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਆਪਣੀ ਕਣਕ ਲੈ ਕੇ ਮੰਡੀ ਚ ਬੈਠੇ ਆ, ਕੋਈ ਸੁਣਵਾਈ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਅਖੇ ਕਣਕ ਚ ਨਵੀਂ ਹੈ, ਓਏ ਨਵੀਂ ਕਣਕ ਚ ਨਹੀਂ, ਨਵੀਂ ਸਾਡੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਚ ਅੱਖਾਂ ਚ। ਮੇਰੇ ਭਰਾਵੋ, ਇਹ ਮਸਲਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹ ਇਹ ਸੂਬਾ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹ ਹੈਗਾ ਕੇਂਦਰੀ ਸਰਕਾਰ ਦਾ। ਓ ਜੇ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਮਸਲਾ, ਫਿਰ ਤੂੰ ਇੱਥੇ ਕੀ ਲੈਣਾ ਹੈ? ਜਾ ਭੱਜ ਇੱਥੋਂ। ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦਿਹਾੜੇ ਗੁਮਟਾਲੀ ਦੇ ਪੰਚਾਇਤ ਭਵਨ ਵਿੱਚ ਡੀਐਸਪੀ ਦੀਪਕ ਟੋਗਰਾ ਦਾ ਕਤਲ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਖਤਰਨਾਕ ਅਪਰਾਧੀ ਅੱਜ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰ ਲਿਆ ਹੈ। ਸੀਨੀਅਰ ਪੁਲਿਸ ਅਧਿਕਾਰੀ ਸੰਦੀਪ ਕਪੂਰ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਖਤਰਨਾਕ ਅਪਰਾਧੀ ਗੁਮਟਾਲੀ ਦੀ ਦਾਣਾ ਮੰਡੀ ਵਿੱਚ ਐਮਐਲਏ ਸੁੱਚਾ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਕਤਲ ਕਰਨ ਦੇ ਇਰਾਦੇ ਨਾਲ ਆਇਆ ਸੀ, ਜਿੱਥੇ ਉਸ ਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰ ਲਿਆ ਗਿਆ। ਦੋਸ਼ੀ ਦੀ ਪਛਾਣ ਰਣਜੋਤ ਸਿੰਘ ਉਰਫ ਰੌਨੀ ਬਰਾੜ ਵਜੋਂ ਹੋਈ ਹੈ। ਨਹੀਂ, ਗੱਡੀ ਘੁਮਾਓ। ਚੰਗਾ। ਓਏ ਇੰਗਲੈਂਡੀਏ, ਉਹ ਤੂੰ ਬਚ ਗਿਆ ਓਏ, ਹੈਂ? ਉਹ ਤੂੰ ਗਿਆਨੀ ਧਿਆਨੀ ਬਣਿਆ ਫਿਰਦਾ ਹੈ, ਦਿਮਾਗ ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਤੇਰਾ? ਕੋਈ ਸੱਟ ਸੁੱਟ ਤੇ ਨਹੀਂ ਵੱਜੀ ਡੋਂਗੀ, ਹੈਂ? ਗੱਲ ਸੁਣ, ਡੋਗਰੇ ਨੂੰ ਤੂੰ ਮਾਰਿਆ, ਨਾਲੇ ਤੂੰ ਧਮਕੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ। ਕਮਾਲ ਹੈ ਯਾਰ, ਹੈਂ? ਤੇ ਹੁਣ ਕਿੱਦਾਂ ਆਉਂਦੇ ਆ ਸਾ, ਜਾਂ ਕੋਈ ਹੋਰ ਸੇਵਾ ਕਰੀਏ? ਦੱਸ। ਆਪਣੀ ਫਿਕਰ ਕਰਕੇ ਕਿਹਾ, ਪੁੱਤ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਵੀ ਬਾਹਰ ਆ ਗਿਆ ਨਾ, ਤੈਨੂੰ ਲੁਕਣ ਨੂੰ ਥਾਂ ਨਹੀਂ ਲੱਭਣੀ। ਅੱਛਾ, ਚੱਲ ਫੇਰ ਗਿਆ ਨੀ, ਜੇ ਇਹ ਗੱਲ ਆ ਤੇ ਮਾਰਦਾ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਜਿਉਂਦਾ ਰੱਖਾਂਗਾ। ਆ ਤੇ ਹਲੇ ਹੈ ਹਵਾਲਾਤ, ਤੇ ਪੁੱਤ ਹੁਣ ਤੂੰ ਜਾਏਂਗਾ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ, ਤੇ ਉੱਥੇ ਤੂੰ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਸਣੇਗਾ। ਪਹਿਲਾਂ ਵਾਲੀ ਗਲਤੀ ਮੈਂ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਦੁਹਰਾਉਂਦਾ। ਪਹਿਲਾਂ ਵਾਲਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਰਿਹਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੁੱਕਿਆ, ਇਸ ਵਾਰੀ ਤੇਰਾ ਟੱਕਰਾ ਗੁਰੂ ਤੇ ਸਿੰਘ ਨਾਲ ਹੈ। ਓਏ ਹੋਏ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਪਿੱਛੇ ਹੋ ਕੇ ਖੜ, ਪਿੱਛੇ ਹੋ ਕੇ ਖੜ, ਸ਼ੇਰ ਦੇ ਇੱਕ ਪੰਜੇ ਨਾਲ ਹੀ ਘਾਇਲ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਹਾਏ, ਡਾਇਲੋਗ ਮਾਰਦਾ ਗਿਆਨੀ, ਹੈ? ਡਾਇਲੋਗ ਮਾਰਦਾ, ਉਹ ਵੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਫਿਲਮਾਂ ਦੇ? ਉਹ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ, ਮਿੱਠਾ ਪਾਣੀ ਪੀ ਕੇ ਤੂੰ ਸ਼ੇਰ ਹੋ ਜਾਏਗਾ? ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨੂੰ ਮਿੱਠਾ ਪਾਣੀ ਦੱਸਦਾ, ਚੱਲ
भाई लाएगा, बड़ी खंगर तैयार हुई है भाई। आहे जी भी की गलती होगी, शुक्र कर तेन गोली नहीं मारी पूतने दा। चल रणजोत सिंह, तुहानू मिलने वास्ते क्राइम ब्रांच तो ASI अमनदीप सिंह आए ने। रोनी ये सब की हो रहा है? डोगरा साहब ने तू मारे ते मैनू दस नवदीप कित्थे है? सोना लग रहा है इस वर्दी च। नवदीप कित्थे है रोनी? विक्रम चौहान ने जड़ी वो फाइल तैयार की थी सी, ओदी मौत तो बाद वो फाइल साढ़े हाथ लग गई। मैं ते दीपी वो फाइल लैके शहर आ रहे सी, पर रस्ते च सानू दीपक डोगरा ने घेर लिया। लो सरदार जी अपना शिकार, सारा आसमान तुहाडे कर्मां दे थले लिया था, कर लो इसका जो करना है। वैसे मेरी मानो ना, इस बार बांसा दे खेत नहीं अग ला दो, ना रहणगे बांस ते ना बचन के बांसरियां। शाबाश डिप्टी शाबाश, बया बड़ा बचाव वाला काम करता तू, तू ही आखिर औखी घड़ी मेरे काम आना है। ते अज फिर तू सुच्चा सिंह ते एक एहसान होर करता। ओ ना महाराज, एहसान का बोझ अपने दिमाग से ना पाओ, बस माड़ा जा बोझ हल्का करते रहो, दिमाग ने तो अपने आप हल्का हो जाना। चल फिर आप चलते हैं, तो मैं भी अपना बोझ यानी अपना बोझ हल्का कर लेना। इत्थे दा काम तो मेरे छोटे भरा ने अपने आप ही सैट कर लिया। चल ओ यार एड्डी तकलीफ ना दियो इन्हां नूं, आराम नाल। मैं गोगा तालीवाल, जे मैं अपना हाथ पत्थर ते भी रख देवा ना, तो मेरे सेक नाल ना पिघल के वो मोम बन जाता है। पर तू है ही इतनी टीट, पहला तू अपने प्यो नूं मरवाता, ते हुण अपने हीरो नूं मरवाएंगी।
मरण लई तैयार हो जा कुत्तिया। ले ओए तीरिया, आ ते जमाई शदान है। गोगा जट तैनू अपनी जूलियट बनाना चाहता सी, पर हुण लगदा है इहदे नाल साडा हक आले थानेदार आली करनी पैणी। जे जिउंदा रहेगा तां ना। मार दे। चंगा भाई। चलो ए। भेजती पाकिस्तान। चलो ए, तेनू भी सट्टो। पर बाई ने कहा सी गोली मार दी। हाँ यार मार दे फिर चक दिए। गल सुन लो साले, बाई नू ना पता लग जाए भी मैं तो मेरा मतबल आपा तो गोली नहीं बजी, नहीं तो साले बाई आपा गोली मार दू। हूं तो साला आप ही दर डुब डब के मर जाए तो चंगा। हे ख्वाजा पीर, डोबली भैन दे दुगनू।
कई दिनों की लंबी बेहोशी तो बाद जब मैं होश आई तो मैं एक अणजाण जगह पर सी। दरअसल सिख धर्म का प्रचार करने वाली एक संस्था दमदमी टकसाल का एक डेरा सी। इतों के ही सिंघा ने मैनू दरिया विचों बाहर कढ़िया सी। इस डेरे के मुखी बाबा शिंगारा सिंह सन। इतों की ही एक डॉक्टर के यत्ना सदका मैं जल्द ही चलन फिरन के काबिल हो गया। ठीक हो हुण? हाँ काफ़ी ठीक है, बस आप बांह ते रह गया थोड़ा जा जे, बाकी तो ठीक है। बैज हूँ तो वधिया तुरन लग गए, फर्क बहुत पै गया। सत श्री अकाल रणजोत सिंह जी। शरीरक तौर पर भावें मैं काफ़ी ठीक हो चुका सी, पर मानसिक तौर पर मैं अजे भी पूरी तरह सदमे विच सी। ढलदे सूरज नू वेख के इउं उदास नहीं होईदा पुत्तर, जो सूरज अज डुबेगा कल सवेरे जरूर उदय होएगा। कुछ पता शा नहीं लग रहा बाबा जी, मैनू तां इंज लग रहा शायद शाम मेरी जिंदगी विच आ के सदा लई खड़ोगी होवे। नहीं पुत्तर, जदों तक नब्ज़ चलदी है ते वक्त चलदा है कुछ भी खिलौंदा नहीं। हाँ निराशा दे हनेरे च सानू ये कदे कदे महसूस जरूर हुंदा है। पर यह हनेरा किवें दूर होगा पापा जी? पुत्तर बाणी पढ़िया कर, बाणी सुनिया कर, गुर शब्द सारे हनेरे दूर कर देवेगा। बाणी गुरु, गुरु है बाणी, विच बाणी अमृत सारे, गुरबाणी कहे सेवक जन माने, पर तख गुरु निस्तारे, पर तख गुरु निस्तारे। ओ हाँ भी बलैतिया, की हाल है तेरा? ओ ठीक है बाबा जी, सत श्री अकाल। सत श्री अकाल। बाबा जी ने तेरे लिए कपड़े ते किताबां भेजियां। थैंक यू जी। होर कोई मेरे लायक सेवा हुई तो दसी, बाबा जी तो बाद डेरे दी सारी जिम्मेवारी दास दी है, बाकी तो सारे बच्चे है। मेहरबानी। चंगा कर रहा हूं फिर तू। जी इस डेरे विच रहिंदिया मैनू तकरीबन एक महीना हो गया सी। बाबा शिंगारा सिंह मैनू जुलम विरुद्ध लड़ लई प्रेर रहे सी, पर मेरे अंदर मुड़ तो लड़न की बिल्कुल भी हिम्मत नहीं सी। मेरा मन तो उत्थों भज्जण दे बहाने लभ रहा सी, पर बाबा जी कोल मेरे हर सवाल का जवाब सी। उन्हां दियां गल्लां ने मेरी अंतर आत्मा नू कई वार हलूण के रख दिता। पर मैनू एक सवाल का जवाब दे, जे तेरी जगह कोई शस्त्रधारी सिंह हुंदा पहली गल तां उहदे नाल इह पाणा वापरना ही नहीं सी, पर जे उहदे नाल इह तक्का हो भी जांदा तां उहने बदला लैणा सी ते ज़ालमां नू इहो जिहा सबक सिखाउणा सी ता कि अगे तो कोई सिंह नू हथ पाउण दी हिम्मत ही ना कर सके। तुहाडा मतलब मैं हथियार चक लवां, अपने ना बेइंसाफी करन वालियां नू मार देवां, टैररिस्ट बन जावां? ओए काका, जुल्म विरुद्ध लड़न वाले नू टैररिस्ट नहीं योद्धा कहिंदे ने। योद्धा हुणे फैसला तू करना है कि पापियां नू सौदा ला के योद्धा बनना है
या कायरा वांग अपनी जिम्मेवारियां तो भजन के बहाने लभने। गुरु का खालसा किसी मजलूम से हाथ नहीं चुकता, पर पापी नू बख्शता भी नहीं। वेखो सिंगो, उस पापी नू दंड दिंदिया होया जे तुहाडी जान भी चली जाए तो इस नू अपनी खुशकिस्मती समझो, क्योंकि अकाल पुरख की दरगाह च शहीद की हमेशा प्रवानगी हुंदी है। मरण मनसा सूर्या हक है, जो होए मरण प्रवान। वाहगुरु जी का खालसा, वाहगुरु जी की फतेह। वाहेगुरु, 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 वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। भाई रणजोत, आओ चलिए। मन बहुत बेचैन है बाबा जी, हक मचती है मेरे अंदर। मैं बदला लेना चाहना बाबा जी, बदला लेना चाहना मैं। की इन्नी ताकत है तेरे च? यही तो मेरा सवाल है कि मैं कल्ला उन्होंने लड़ सकता। बाबा बंदा सिंह बहादुर, बाबा दीप सिंह, भाई बचित्र सिंह, इन्हों का इतिहास पढ़, तैनों तेरे सवाल का जवाब अपने आप मिल जाएगा। यही गल तो मेरी समझ नहीं आ रही बाबा जी, आखिर लोग कैड़ी मिट्टी के बने से जो कल्ले कल्ले भी सवा सवा लख की फौज न लड़न का हौसला रखते सी। इस सब योधे खंडे की धार चो पैदा हुए से। अमृत शकर तो पहला यह साधारण आदमी सी। गुरु का अमृत शमशीर फड़न की शक्ति दिंदा है, अमृत ही गिदड़ा तो शेर बनाउंदा है, चिड़िया नू बाज़ां नाल लड़ाउंदा है। तू भी अमृत शक, गुरु वाला बन, शस्त्र विद्या सिख, खंडे चों पुनर्जन्म लेके ही खंडा खड़काया जाता है। ਕਿੱਦਾਂ ਪਾਪਾ, ਜਦ ਤੱਕ ਮੈਂ ਨਾ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਨਹੀਂ ਹਾਰ ਸਕਦੀ। ਵੀਰੇ, ਸੱਚਾਈ 'ਚ ਬਹੁਤ ਤਾਕਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਸਾਥ ਦੇ ਤੇ ਲੜ ਲਾਂਗੇ ਆਪਾਂ। ਜਨਾਬ, NRI ਰਣਜੋਤ ਸਿੰਘ ਹਵਾਲਾਤ 'ਚੋਂ ਫਰਾਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਖੂੰਖਾਰ ਅਪਰਾਧੀ ਰਣਜੋਤ ਸਿੰਘ ਉਰਫ ਰੋਨੀ ਬਰਾੜ ਅੱਜ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਹਿਰਾਸਤ ਤੋਂ ਫਰਾਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਰਣਜੋਤ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਗੁਮਟਾਲੀ ਦੇ ਥਾਣਾ ਸਦਰ ਦੀ ਹਵਾਲਾਤ ਵਿੱਚ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ ਸੀ, ਜਿੱਥੇ ਉਹ ਬੀਤੀ ਰਾਤ ਰੋਸ਼ਨਦਾਨ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਫਰਾਰ ਹੋ ਗਿਆ।
हेलो अच्छा चल मैं देख रहा शेरू गड्डी दरिया वाल ला कुछ पैग शैग लाने हैं बोतल कड्डो गड्डी चो चटी करो ओए भाई मैं तो बच के गया ना हो हूं मैं ही मरूं साले नूं भाई आज सुक्कियों पे आएगा हरी के चलिए मस्सी मुस्सी खड़ांगे ओ मच्छी खान वास्ते हरीके जान दी की लोड़ है तीरे तेनू इत्थे ही खवा देंगे अच्छा भाई ते होर की हुण वेखते हां कि तू मच्छियां नू खाना है या मच्छियां तेनू खांदियां Resignation? What is this, Amandeep? Are you mad? तैनू पता है नौकरी तैनू किस तरह मिली है? इसे करके तो सर में थोड़ी इस वर्दी का बोझ होर नहीं सह जाता खड़े मुंह की देखते हो जाओ रास्ता बनाओ देखते नहीं कितने लेट हो गए Take a
सड़ गया रावण सड़ियो भरा मारता तू मेरा दूजियां दी जान लैना था तैनू खेड़ लगता सी हुण पता लगा किन्नी कीमती हुंदी है जिंदगी एक बार सामने आ जा रामदेव सड़ियो तू लुक लुक के खेडन जो गई है जे तू सचमुच गुरु दा सिंह है जट नू एक बार सिद्ध टक्कर वारी हुण तेरी अगो गया तैनू तां मैं सिद्धा ही टक्करूं कौन सी है कोई नहीं परख दी कड़ी है हुण पता लगू किते पताड़ुआं च किन्ना पानी है गोगिया जोश नाल होश च रहना बहुत जरूरी है मैं तां कहना कुछ टाइम लई तू बाहर चला जा हुण ते जान दी बाजी लगू जा ते ओ है नहीं और जा मैं है नहीं
ਕਿਵੇਂ ਗਿਆਨੀ? ਬੜੇ ਡਾਇਲੋਗ ਮਾਰਦਾ ਸੀ, ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਓਏ? ਗੋਗਿਆ, ਹੁਣ ਤੇਰਾ ਟੱਕਰਾ ਗੁਰੂ ਦੇ ਸਿੰਘ ਨਾਲ ਹੈ। ਹੁਣ ਬੋਲ, ਆਉਂਦੇ ਆ ਸਾ। ਬਾਬਾ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਯਾਦ ਰੱਖੀ, ਜਿੰਨੇ ਸਿਰ ਲੱਥ ਜਾਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਆਪਣਾ ਵਚਨ ਪੂਰਾ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਚੰਗਾ ਕੀਤਾ ਈ ਤੂੰ ਯਾਦ ਦਵਾ ਦਿੱਤਾ। ਓਏ ਗੁਰੂ ਦੇ ਸਿੰਘ ਦੀ ਤਾਂ ਜਾਨ ਵੀ ਉਹਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲ ਸਕਦੀ। ਤੂੰ ਤਾਂ ਚੀਜ਼ ਹੀ ਕੀ ਆ ਗੋਗਿਆ। ਵਕਤ ਬਦਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਢੰਗ ਤਰੀਕੇ ਬਦਲ ਜਾਂਦੇ ਹਨ, ਪਰ ਫਲਸਫੇ ਨਹੀਂ ਬਦਲਦੇ। ਅੱਜ ਵੀ ਗੁਰੂ ਦਸ਼ਮੇਸ਼ ਪਿਤਾ ਦੇ ਸਿੰਘ ਸਿੱਖੀ ਦੇ ਫਲਸਫੇ ਦੇ ਚੱਲਦੇ ਜ਼ਾਲਮਾਂ ਨਾਲ ਦਸਤ ਪੰਜਾ ਲਾਉਂਦੇ, ਮਜ਼ਲੂਮਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਦੇ ਹਨ।
जद तक दुनिया इस जुल्म रहेगा हक सच दी लड़ाई लड़न ए योद्धे एनजी आंदे रहेंगे जो बोले